हेलो बच्चों, तो आज आपको एक एक्टिविटी के थ्रू पहले मैं दिखाऊंगा, फिर आपको गेस करना है कि वो क्या है। ठीक है, तो एक्टिविटी को मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ यहाँ पे। वो करने के बाद, देखने के बाद आप लोग को गेस करना है कि वो किस चीज़ से रिलेटेड है, किस टॉपिक से रिलेटेड है और वहाँ पे क्या हो रहा है इस वीडियो में। ठीक है, तो पहले हम बिना देरी के एक्टिविटी देखते हैं, फिर अपना क्लास स्टार्ट करेंगे आगे का। ठीक है, तो ये मैं पहले से घर से सब तैयार करके लाया हूँ। ठीक है, तो ये मैं चाय पीने वाला गिलास है वो भी लेके आ गया भाई, मम्मी से छुप के लाया हूँ क्योंकि वो मिस्त्रियों के लिए रखी थी और मैं लेके आ गया। इस पर इस वेस्ट को रख देना। ठीक है, देन उसके बाद मैंने कुछ मिनिएचर्स बना के लाए हैं, सारे बिल्डिंग्स, हार्ट्स, ऐसे रख देंगे। ये मेरे भाई का है, छोटा, उसको खेल रहा था, चक्का निकाल दिया, फिर भी लेके आ गया, यूज़ हो जाएगा थोड़ा बहुत। ये नाव है लेकिन पानी यहाँ पे है नहीं, तो मैं अभी इसे यहाँ पर रख देता हूँ। ठीक है, अभी मोटर है, मैं इसे कुछ करने वाला हूँ, इसके साथ आपको बताना है क्या हो रहा है। ठीक है क्लास, तो अभी वीडियो थोड़ा स्टॉप कर दूँ यहाँ पे। बच्चों देखो, मैं करने जा रहा हूँ, आप लोग बताना है क्या हो रहा है। क्या हो गया मोटर को? बैटरी डिस्चार्ज हो गई क्या? भाई हल्की पड़ रही है। हो गया। तो वीडियो देखा आपने, एक्टिविटी देखा, आप लोग को क्या लगता है, आपको जवाब देना है। ठीक है, उसके बाद हम अपना जो एनिमेशन है वो स्टार्ट करेंगे। ठीक है, और स्टॉप।